हाय फ्रेंड्स, आज सीलिंग फैन आया है हाई स्पीड। उसमें कनेक्शन कैसे डालते हैं आज हम आपको बताएंगे। इस तरह से कनेक्शन करते आज हम बताएंगे। आप वीडियो में ध्यान से देखिएगा। कनेक्शन ऐसे ही किया जाएगा, एक स्टार्टिंग का एक रनिंग का। हम दोनों वायर लेके स्टार्टिंग और रनिंग का कॉमन कर देंगे। हम तीन ही छेड़ा निकालेंगे। ये हमारा हो गया ये कॉमन, ये दोनों सिंगल। तो इस तरह से कनेक्शन करेंगे। कॉमन वाला रेड लगेगा, बाकी ब्लू है जो सिंगल वायर में लगेंगे। तो इस तरह से आपको कनेक्शन करना है।